Hi guys, this is Chaya here and it's my second video, and in this video I will be telling you how to do a basic makeup in a very affordable price. Aisa hota hai ki it's not possible for us to buy all the expensive makeups. Ek bar khareed liya and then everybody cannot afford expensive makeups. So kuch product aise hote hai which are very it doesn't have any side effect. It's quite safe to the skin and you can use it as a daily basis. And obviously these products will not help you in occasions like wedding or party or cocktail party or something like that, but at least for a basic like a day out, or कभी कभार ऐसा होता है कि यू डोंट हैव टाइम टू डू लॉट ऑफ मेकअप एंड यू हैव वेरी लेस टाइम. सो इन बेसिक चीजों से यू कैन डू अ वेरी क्विक टचअप एंड देन यू कैन गो अहेड फॉर ओकेजन्स एंड ऑल. सो कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो आई जस्ट वॉन्ट टू शेयर विच आर वेरी एफोर्डेबल इन प्राइस एंड यू कैन यूज इट. सो first we'll start off with the foundation. So obviously foundation is quite necessary, and jitne bhi foundations aate hain, if you go for proper branded ones, they are quite costly. And kabhi kabhar aisa hota hai ki you have to see with your tone, like it has to match with your color tone and everything. So it's quite a bit, sometimes it's a bit confusing. So what you can do is, nowadays there are a lot of BB creams in the market. So you can go with any kind of BB creams. This will work as a proper foundation. Plus, it will give you an SPF, it will give you a sun protection also. And you don't have to go for costly foundations in that case. So आप अपने स्किन टोन के हिसाब से कोई भी ब्रांड चूज कर सकते हैं. लगभग सारे बीबी क्रीम्स के कॉस्ट एक ही होते हैं. सो अकॉर्डिंग टू माई स्किन टोन मैंने फेयर एंड लवली का ये बीबी क्रीम खरीदा है विच इज एक्चुअली सूटिंग माई स्किन टोन. एंड फेयर एंड लवली आई नो मतलब किसी किसी के लिए हो सकता है इट्स क्वाइट फनी, बट इट्स अ वेरी old brand and I have used it and it is quite nice and it is suitable to my skin. Kyunki meri skin khud ek sensitive skin hai, to is hisab se Fair and Lovely is actually working, this foundation is actually working good on me. So aap ye foundation le sakte ho rather than going for expensive foundation. Okay, so next one is the contouring. Rather than spending lot of money in contouring, what you can do is there are a lot of brands. Zaruri nahi hai that you go for very expensive brands. There are a lot of other brands jo aap thoda search karoge net mein to aapko bahut options milenge. So maine ek contouring ka maine kharida hai online. This is कैमियो कलर सीरीज टू परफेक्ट का ये कॉन्ट्रोल खरीदा है मैंने. सो ये विद इन इसमें क्या है कि इट्स अ डबल शेड, इसमें मतलब इट्स अ टू इन वन बेसिकली. तो ये मेरा फाउंडेशन का काम भी कर जाता है. मैंने एक्चुअली सोचा नहीं था ये मुझे मिलेगा, बट लकीली मुझे ये टू इन वन मिल गया था. सो ये मुझे एज अ फाउंडेशन मैं इसको यूज करती हूँ. ये नीचे फाउंडेशन भी है और साथ साथ में यहाँ पे ये कॉन्ट्यूरिंग के लिए भी है. एंड अगेन इट्स वेरी रीजनेबल, द प्राइस इज वर्थ इट. एंड बहुत अच्छा टेक्सचर देता है ये. एंड सो यू कैन गो फॉर प्रोडक्ट्स लाइक दिस विच इज विच गिव्स अ जस्टिस टू कॉन्ट्यूरिंग. नाउ लेट्स गो फॉर द कॉम्पैक्ट पाउडर. कॉम्पैक्ट पाउडर में क्या होता है कि इट्स बेटर कि आप एक नोन ब्रांड ले, बट इट डजेंट मीन दैट यू हैव टू गो फॉर एक्सपेंसिव ब्रांड. कुछ ऐसे भी ब्रांड्स होते हैं जिनके कॉम्पैक्ट पाउडर थोड़े रीजनेबल मिलते हैं. जैसे ये कलर एसेंस का है कॉम्पैक्ट पाउडर, ये मैं यूज करती हूँ. सो इट्स अ वेल नोन ब्रांड एंड इसका प्राइस भी काफी एफोर्डेबल है.
एंड दिस इज द कॉम्पैक्ट पाउडर व्हाट आई एम यूजिंग एंड बहुत ही ज्यादा यू नो हैवी कॉम्पैक्ट नहीं है ये. कभी कभार ऐसा जैसे आपको इमीडिएट टच चाहिए या फिर आपकी स्किन ऑयली हो रही हो तो यू नो यू कैन डायरेक्टली यूज दिस पाउडर. सो आई वुड you know prefer you I would definitely refer this compact powder from Color Essence. Then next is the your eye makeup. So basically eye makeup mein main usually prefer karungi ki aap branded hi le बिकॉज ऐसा होता है कि आई मेकअप में हम ज्यादातर आई के अंदर हम यूज करते हैं प्रोडक्ट तो इसके वजह से यू नो थोड़ा लोकल ब्रांड आप लोगे तो हो सकता है आपके आईज के लिए हार्मफुल हो. तो मैं फिलहाल अपने आई मेकअप के लिए मैं आइकॉनिक लैक्मे का आइकॉनिक यूज करती हूँ. सो आइकॉनिक ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज्यादा महंगा है बट आई थिंक बहुत सारे कलर्स आते हैं तो एक बेसिक ब्लैक कलर फिर एक ब्राउन कलर समटाइम्स अगर आपको थोड़ा न्यूड लुक चाहिए अपने फेस के लिए तो आप एक ब्राउन कलर रख सकते हैं और कभी कभार थोड़ा सा पार्टी लुक के लिए आप एक कोई भी अलग कलर का आप रख सकते हैं. बहुत सारे आइकॉनिक में कलर्स आते हैं बट मैंने ये आई कलर जैसे एक ब्लैक रखा है ये एक ब्राउन रखा है आइकॉनिक में और एक मैंने कलोसल रखा है मेबलिन का. ये सबके प्राइजेस ऑलमोस्ट सेम है तो इसके लिए आप ये इस टाइप के पेंसिल्स आप रख सकते हैं तो फटाफट आपने आई मेकअप भी कर लिया और थोड़ा सा जो कलर्ड वाले हैं वो आपने यू नो आई में यूज करके एज अ आई शेडो भी यूज कर लिया रादर देन बाइंग लॉट ऑफ डिफरेंट वेराइटीज ऑफ आई शेडोज और ट्राई करने के लिए. अगर आपको थोड़ा स्मोकी आईज की जरूरत है तो आप ब्लैक और ब्राउन का कॉम्बो मिक्स इनफैक्ट आप यहाँ पे लिड्स में लगा के आप उसका कॉम्बो भी यूज कर सकते हैं. अगर आपको थोड़ा यू नो अलग टाइप का लुक चाहिए थोड़ा तो फिर आप ये कलोसल काजल ये मेबलिन का कलोसल टर्कोइश यूज कर सकते हैं थोड़े डिफरेंट शेड के लिए. सो आई थिंक मेरे हिसाब से बेसिक आई मेकअप के लिए आपको ब्लड यू नो आई शेडोज की जरूरत नहीं है. अगर आप थोड़ा सा आइडिया ले तो फिर आप इनफैक्ट आई पेंसिल से भी बहुत अच्छा आई मेकअप कर सकते हैं. ऑलराइट सो आफ्टर आई शेडोज एक आई मेकअप कभी कंप्लीट नहीं होता विदाउट द मस्कारा सो एंड द लाइनर. तो ऑब्वियसली आपको एक मस्कारा और एक आई लाइनर डेफिनेटली अपने पास रखना चाहिए. बट अगेन यहाँ पे मैं एक ब्रांड आपको सजेस्ट करूंगी ये है ADS का 2-in-1 यू नो 2-in-1 ये आपको ऑनलाइन अवेलेबल होगा. ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया था एंड इसके प्रोडक्ट्स काफी अच्छे हैं. मैंने इसका ये मस्कारा यूज किया है बहुत अच्छा है. सो ये मैं इधर से अगर मैं ये भी अगेन 2-in-1 है यहाँ से मैं ओपन करूंगी तो ये आपका मस्कारा है एंड दूसरे साइड में ऑब्वियसली ये आईलाइनर है. काफी अच्छा टेक्सचर है बहुत जल्दी ड्राई अप होता है और यू नो फैलता वैलता नहीं है तो आप इसको यूज कर सकते हैं. इसका प्राइस भी इसके क्वालिटी के हिसाब से बहुत ही ज्यादा रिजनेबल है. तो आप बस ऐसा एक प्लस यू नो अपने साथ अगर आप एक ब्लैक काजल और एक कलरफुल काजल रख लेते हैं तो इस चीज से आपका कंप्लीट आई मेकअप प्रॉपर हो सकता है रादर देन यू नो वेस्टिंग योर मनी इन आई शेडोज एंड अलग अलग चीजें यू नो खरीद के. सो दिस इज फॉर द आईज. अब रही बात लिपस्टिक्स की तो लिपस्टिक्स मैं चाहती हूँ कि आप ब्रांडेड ही ले बट दूसरे जैसे लैक्मी हो गया रेवलॉन हो गया या फिर काफी सारे ब्रांड्स ऐसे हैं जो काफी कॉस्टली होते हैं तो मैं बेसिकली कलर बार के लिपस्टिक प्रेफर करूंगी क्योंकि इसके ये भी अंडर 500 आपके लिपस्टिक्स आ जाते हैं. तो अगर आप एक कलर बार का रख के बाकी एक और ब्रांड है जो मैं यूज करती हूँ मैच मी ये ऑनलाइन में अवेलेबल होता है एंड मैकमी के प्रोडक्ट्स मैंने काफी सारे लिपस्टिक यूज किए हैं. जैसे ये मैकमी का एक मैट लुक है
ये बहुत ही मतलब अमेजिंग बोल्ड लिपस्टिक है, जो आप थोड़ा सा मेकअप टच करके आप ये वाला लिपस्टिक लगा देते हो तो मतलब बिल्कुल एक पार्टी लुक आ जाता है आप में. एंड इसका प्राइस भी बहुत ज्यादा रिजनेबल है एंड इट इज वेरी सेफ टू योर लिप्स. सेम वे दिस इज अगेन वन मैट प्रोडक्ट. ये मैंने एक लाइट एक पिंक कलर का लिया है क्योंकि मोस्ट ऑफ द मुझे पिंक थोड़ा पसंद है डे लाइट में और समर्स में लेना, तो इसीलिए मैं ये रखती हूँ अपने साथ. एंड वेरी अफोर्डेबल प्राइस. और साथ ही साथ मैं कलर बार का पिंक डेफिनेटली रखती हूँ. कलर बार का मैं इसीलिए रखती हूँ क्योंकि कभी कभार मैं इनफैक्ट इस कलर बार लिपस्टिक से मैं इस लिपस्टिक को एज अ आई शेडो भी यूज करती हूँ एंड कभी कभार एज अ चीक्स में भी थोड़ा यूज कर लेती हूँ एज अ ब्लशर. तो आप एक ब्रांडेड लिपस्टिक रखोगे क्योंकि उनका टेक्सचर इतना स्मूथ होता है कि आपके वो स्किन पे चिपकता नहीं है. सो आप अगर आप अपने फिंगर टिप से हल्का सा इसको लेके आप अपने स्किन में ऐसे रब करते हो तो एक बहुत फाइन लुक देता है, जैसे आपने ब्लशर यूज किया है या फिर इनफैक्ट आई में भी. तो और वो कम्प्लीटली सेफ है, तो इसीलिए आई थिंक कि ब्लशर और आई शेडोज अलग से खरीदने के अलावा आप ये लिपस्टिक भी यूज कर सकते हो टू गिव अ टेक्सचर टू योर स्किन. एंड ये जरूरी नहीं है कि एवरीबडी शुड कीप दिस, क्योंकि इवन मी ऑल्सो लाइक मैं मोस्ट ऑफ द मेकअप अपने हाथों से ही करती हूँ. आई एम मच कंफर्टेबल विथ माई हैंड्स, चाहे वो फाउंडेशन लगाना हो, इवन अप करना हो फाउंडेशन को, या ब्लशर को मतलब लिपस्टिक को फिंगर टिप्स में लगा के एज अ ब्लशर यूज करना हो या आई में करना हो, मैं मोस्ट ऑफ द टाइम अपने हैंड्स ही प्रेफर करती हूँ. बट कभी कभार ऐसा होता है कि जैसे आपको आपके जॉ लाइन को हाईलाइट करना पड़ता है या आपके चीक बोन को हाईलाइट करना पड़ता है, तो तब कभी कभार ऐसे ब्रशेस काम आ जाते हैं. तो मैं चाहूंगी कि आप एक ब्रश अपने पास रखिए. तो ये बेसिकली ब्रश, इसका कोई ब्रांड है नहीं, ये मैंने सरोजनी मार्केट से लिया था. बट इसका जब मैंने ये टच किया, ये काफी सॉफ्ट है, ये आपकी स्किन में काफी स्मूथ है, ये आपको ये चुभता नहीं है. तो डेफिनेटली आप, और ऐसा है कि ब्लशर को आप कोई मतलब आप बस सुपरफिशियली ही यूज करते हो, तो इसीलिए जरूरी नहीं है कि आपको कोई ब्रांडेड ही खरीदना है. आप बस जाइए लोकल में, देखिए आपको क्या मिलता है एंड देन आप उसके टेक्सचर को टच कीजिए. अगर आपका सॉफ्ट है ये ब्रश तो आपके ये स्किन में भी काफी सॉफ्ट यूज होता है. तो ये तो मैंने आई थिंक मे बी दिस वुड बी ऑफ जस्ट 100 bucks फ्रॉम सरोजनी मार्केट. और ये मैंने ब्लशर लिया था और ये मैं काफी दिनों से यूज कर रही हूँ एंड इसकी क्वालिटी भी लकीली बहुत अच्छी निकल गई है. तो ये बेसिकली मैं सिर्फ अपने जॉ लाइन और ये चीक बोन को हाईलाइट करने के लिए इसको मैं रखती हूँ. सो दैट्स ऑल, दिस इज द बेसिक मेकअप आई थिंक. और आई थिंक इतनी सी चीजें कोई कैरी करने में भी कोई डिफिकल्ट तो है नहीं. एंड ये आपका बहुत ही, ये अगर आप सब मिला के आप खरीदते हो सो इट विल बी प्रोबेबली इवन आई थिंक सब कुछ आपको 1000 से भी नीचे प्राइस में मिल जाएगा. सो रादर देन स्पेंडिंग एक ही चीज में 1000, आप इस टाइप के स्मार्ट कलेक्शंस अपने पास रख सकते हो जो आपकी मेकअप की जरूरत को पूरा करता है. सो थैंक यू फ्रेंड्स एंड स्टे ट्यून फॉर माई नेक्स्ट.